जाहिर सी बात है अगर इसकी ये डिज़ाइनिंग है तो इससे चिलर को प्रॉब्लम आ सकती है अगर इससे ऊपर जाएगा। लेकिन जो प्रॉब्लम आएगी ना वो अलार्म और फेलियर की इंडिकेशन ये है, इनके रीसेट भी अलग हैं। हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए जो HVAC से रिलेटेड वीडियो लेके आए हैं, एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे चिलर के डिस्प्ले के ऊपर आपने इंडिकेशन देखी होंगी। बज़ाहिर तो वो सेफ्टीज़ होती हैं जिनको हम अलार्म बोलते हैं या फिर हम फेलियर्स बोलते हैं। अब अलार्म क्या होता है और फेलियर क्या होता है, और कुछ फेलियर ऐसे होते हैं जिनको हम एमरजेंसी फेलियर्स बोलते हैं। वो कौन से होते हैं, इसी के ऊपर कंप्लीट डिटेल से आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम ये वाक़या कर लेते हैं कि अलार्म और फेलियर इनके दरमियान फ़र्क क्या है, यानी कि डिफरेंस बिटवीन अलार्म और फेलियर। दोस्तों आपको पता है कि हर चिलर, जो भी बड़े लेवल पे चिलर्स होते हैं उनके अंदर डिफरेंट किस्म के सेंसर लगाए जाते हैं। सेंसर हमेशा चिलर की सेफ्टी के लिए लगाए जाते हैं। अब उन सेंसर में आपके पास टेम्परेचर सेंसर भी हो सकते हैं, प्रेशर सेंसर भी हो सकते हैं, रेफ्रिजरेंट लेवल सेंसर भी हो सकते हैं, डिफरेंट काइंड के आपके सेंसर हो सकते हैं। अब अगर चिलर के अंदर कोई प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले तो आपको अलार्म की सूरत में वो शो करता है। मिसाल के तौर पे एक अलार्म पे बात कर रहे थे। सबसे पहले एक अलार्म आता है, हमने इस चिलर के अंदर जो कूलिंग वाटर टेम्परेचर इन टेम्परेचर रखा हुआ है वो हमने रखा हुआ है 28 से 31, यानी कि ये इस चिलर के लिए सूटेबल टेम्परेचर है। 28 से 31 सेंटीग्रेड कूलिंग वाटर इस चिलर के अंदर इन होना चाहिए। अगर इस चिलर के अंदर हमारा 31 से टेम्परेचर अप जाएगा तो हमें अलार्म की सूरत में इंडिकेशन आना शुरू हो जाएगी कि भाई आपका टेम्परेचर वो 31 से ऊपर जाना शुरू हो गया। लेकिन अगर 31 इसका मैक्सिमम जो होगा ना, कि इस चिलर के अंदर जाहिर सी बात है अगर इसकी ये डिज़ाइनिंग है तो इससे चिलर को प्रॉब्लम आ सकती है अगर इससे ऊपर जाएगा। लेकिन जो प्रॉब्लम आएगी ना वो 31 से कभी नहीं आएगी, क्योंकि एक लिमिट्स रखी जाती हैं कि भाई अगर ये 31 इन हुआ तो हमें अलार्म आ जाए। लेकिन अगर ये 36 से ऊपर जाएगा तो फिर ये चिलर के लिए नुकसानदेह है। हमें 31 पे अलार्म मिल गया कि अब चिलर का टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो गया, लेकिन हमने अगर इसको प्रॉपर हैंडल ना किया, हमने टावर को, कूलिंग टावर को चेक ना किया कि भाई इसका टेम्परेचर हाई क्यों जा रहा है, अगर चिलर चलता रहा और ये टेम्परेचर मुसलसल बढ़ता रहा और जहाँ के 36 पे अगर चला जाएगा तो वो जो अलार्म होगा ना फिर वो फेलियर की शक्ल इख्तियार कर जाएगा। फेलियर यानी कि वो चिलर को बंद करवा देगा। अब पहले हमें अलार्म मिला, जब 36 यानी कि 31 पे अलार्म मिला, 36 पे हमें फेलियर मिला। तो यही फ़र्क हो गया कि भाई अलार्म हमेशा आपको होशियार करता है, आपको चौकन्ना करता है कि भाई ये टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो गया। लेकिन अगर अलार्म ना होता तो 36 पे जाके हमें डायरेक्ट फेलियर मिलता तो तब तक तो हमें चिलर के अंदर प्रॉब्लम आ गई होती। यानी कि 3 से 4 सेंटीग्रेड 5 सेंटीग्रेड का हमेशा कंपनीज ये रखती हैं कि भाई अगर एकदम से अलार्म ही ना आए और डायरेक्ट फेलियर में चला जाए तो चिलर के अंदर प्रॉब्लम ज़्यादा आने के चांस होते हैं। इसलिए अलार्म पहले आता है और उसके बाद अलार्म को अगर आप प्रॉपर हैंडल नहीं करेंगे, उसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो फिर वो फेलियर में कन्वर्ट हो जाता है। अच्छा, ये तो हो गया अलार्म और फेलियर।
अब कुछ फेलियर ऐसे होते हैं जिनके अलार्म नहीं आते। अब वो कौन से फेलियर हो सकते हैं? वो आपके इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि अब ये चिलर चल रहा है, पीछे से आपकी इलेक्ट्रिसिटी की मेन सप्लाई वो डिस्कनेक्ट हो जाती है फ़ौरन से, तो उस सूरत में आपके पास अलार्म शो नहीं करेगा, वो डायरेक्ट फेलियर आएगा। सेकंड नंबर पे आपकी ये गैस की लाइन है, अगर पीछे से गैस बंद हो जाती है, कोई वाल बंद हो जाता है, तो फिर भी ये डायरेक्ट ये अलार्म नहीं देगा, क्योंकि एकदम से वर्किंग हुई और ये शटडाउन पे चला जाएगा, यानी कि आपको फेलियर की इंडिकेशन दे देगा। उसके अलावा अगर किसी चिलर के अंदर वैक्यूम ब्रेक हो जाता है, पहले वो आपको अलार्म देगा, लेकिन फिर वो आपको फ़ौरन से फेलियर भी दे देगा। तो ये डिफरेंट होता है, यानी कि अलार्म आपको एक मुतनब्बा करता है, आपको इस चीज़ की आगाही देता है कि भाई चिलर के अंदर प्रॉब्लम आ गया। और फेलियर फिर वो सेफ्टी ऑपरेट होती है कि भाई अगर इससे ऊपर चला जाएगा तो चिलर में प्रॉब्लम हो जाएगी, तो फिर वो आपको ये आप देख रहे हैं चिलर के डिस्प्ले के ऊपर भी जब जाएंगे मेन के ऊपर, ये इंडिकेशन है फेलियर की अलग से है और अलार्म की जो इंडिकेशन है वो अलग से है। अच्छा, अब इसको रीसेट के बटन भी अलग से हैं, यानी कि अगर आपकी फेलियर की रीसेट आएगा तो यहाँ पे अलार्म का इंडिकेशन आएगी, तो यहाँ से रीसेट करेंगे। ये आप देख रहे हैं अलार्म और फेलियर, इनकी इंडिकेशन भी अलग से हैं, इनकी रीसेट, अगर आपकी अलार्म की रीसेट आती है तो यहाँ से आपने उसको इंडिकेशन आती है, यहाँ से रीसेट करना है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो इसमें कितने ज़्यादा सेंसर्स होते हैं चिलर के अंदर। ये तमाम आपके सामने इंडिकेशन हैं, ये तमाम सेंसर्स लगे हुए हैं जो आपको इंडिकेशन प्रोवाइड। आई होप अब आपको अलार्म फेलियर और एमरजेंसी फेलियर के बारे में पता चल गया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें।